ऑनेस्टली मैं थोड़ी क्यूरियस थी। सोची एक्सियोम रॉयल च्यवनप्राश कैसा होगा। फिर जब मैंने पहली बार टेस्ट किया तो आई वाज लाइक वाह। और फिर जब इंग्रेडिएंट्स देखे तो और सरप्राइज हो गई। इसमें है देसी A2 काव घी जो नरिशमेंट को डीप तक ले जाता है, वाइल्ड हनी और काश्मीरी सैफरन एनर्जी, ग्लो और इम्यूनिटी दोनों बूस्ट करते हैं, प्लस 50+ आयुर्वेदिक हर्ब्स और वंशलोचन डेली वेलनेस का कंप्लीट फॉर्मूला। ऑनेस्टली ये सिर्फ च्यवनप्राश नहीं, ये एक वेलनेस इसेंशियल है, इसलिए मुझे लगता है ये हर घर के कपबोर्ड में होना चाहिए। एक्सियोम रॉयल आयुर्वेदिक च्यवनप्राश, बिकॉज डेली केयर शुड फील दिस गुड।